हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ट्रीटमेंट बताऊंगी हिकअप्स का। हिकअप्स मतलब हिचकियाँ। हिचकियों के को आने के पीछे कोई भी रीज़न हो सकता है। कितनी बार ऐसा होता है कि पानी की कमी हो जाती है और एकदम गला सूख जाता है तो उससे हिचकियाँ आने लगती हैं। तो कभी कभी क्या होता है, हम पानी भी पी लेते हैं, उसके बाद भी हिचकियाँ नहीं रुक रही होती हैं। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, तो इसका ट्रीटमेंट आज मैं बताऊंगी आपको नंबर थेरेपी के थ्रू। तो इसके लिए आपको चाहिए ब्राउन कलर का स्केच पेन। ये ब्राउन कलर का स्केच पेन है, आप ये ले लेंगे और आप अपना राइट हैंड लेंगे। राइट हैंड का आप लेंगे बैक साइड। बैक साइड पे आपको कुछ नंबर्स लिखने हैं, मैं अभी आपको बता देती हूँ। तो ये देखिए, ये थंब और इंडेक्स फिंगर के साइड में आपको इस तरह से नीचे की तरफ लिखने हैं। फर्स्ट नंबर इज -1, इसको आप ब्रैकेट में लिखेंगे और उसके जस्ट नीचे आप लिखेंगे +6। तो +6 भी आपको ब्रैकेट में लिखना है। ये दोनों नंबर्स अगर आप लगा के रखते हैं तो आप ये देखेंगे कि थोड़ी देर बाद आपकी हिचकियाँ आनी बंद हो गई हैं। किसी किसी को लोगों को रेगुलर ही हिचकियाँ आती रहती हैं और उसके पीछे उनको लगता है कोई रीज़न नहीं है, तो वो इसको लगा के रखेंगे, देखेंगे कि ये बिल्कुल मैजिकली वर्क करता है, काफ़ी अच्छा वर्क करता है। सेम कलर से और सेम नंबर्स आपको अप्लाई करने हैं। और फ्रेंड्स, आप मेरे को ये भी बता सकते हैं कि आपको और किस टॉपिक पे वीडियोस चाहिए, कौन सी डिसीजेस के वीडियोस आप चाहते हैं कि मैं बनाऊं, तो आप कमेंट सेक्शन पर ये पोस्ट कर सकते हैं। थैंक यू।